केदारनाथ पहुँच के जो है मजा आ गया। मजा आ गया, बहुत ज्यादा। कैसा फील है और सुधीर भाई? आनंद, ये देखिए आनंद आग से आ रहा है तो। ठंड इतनी जबरदस्त है। कौन कहता है जब नीचे गर्मी में सारे लोग जो है एक टी शर्ट में है और हम यहाँ जैकेट में हैं और इतना ठंडा हो रहा है कि आग जलानी पड़ रही है हाथ गर्म करने के लिए। अब पानी इतना ठंडा है जो हम इसमें लाए हैं, अब इसमें रहना है। बताइए, ये पानी से हमने रात काटनी है, पूरी सारी रात काटेंगे इतने से पानी से। खाना भी यहीं से बनेगा, लाइट है। और ये हमारे भंडारी जी भी आ रहे हैं। यस, भंडारी जी आ चुके हैं। हमारा बिस्तरा आ चुका है, रात को सोएंगे, एंजॉय करेंगे लाइफ को। जय जय